नमस्कार साथियों, मैं राधा कृष्णा आपका स्वागत करता हूं। आज के दौर में टाइपिंग टेस्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे कि कोई भी एग्जाम एसएससी, सीएचएसएल या बिहार जैसी में अभी जस्ट टाइपिंग टेस्ट होने वाला है विद इन ए मंथ। उसके हिसाब से मैंने एक वेबसाइट तैयार करवाया है। आप इस साइट के माध्यम से लाइव टेस्ट ऑन स्क्रीन दे सकते हैं। टेस्ट देने के पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा और उसके एक्टिव होने के बाद आप लाइव टेस्ट दे सकते हैं, जिसमें आपको एक माहौल मिलेगा जहाँ पर बहुत सारे लड़के टेस्ट देते रहते हैं। उनके बीच में आप अपना टेस्ट देने का कंपेरिजन कर सकते हैं कि कौन कितना कैसे मार रहा है। हर दिन यहाँ पे टेस्ट होता है, एक सुबह में भी होता है, एक शाम में होता है। आप टेस्ट दे के अपने आप को सभी के बीच में कैलकुलेशन कर सकते हैं कि कैसा आपका परफॉर्मेंस है, क्या स्पीड चाहिए, क्या एरर आ रहा है, और टेस्ट दे तो कैसे आपका सुधार हो टाइपिंग में। ये चीज़ का इसमें है। आप सबसे पहले गूगल एक साइट खोल लें। गूगल साइट खोलने के बाद आप वहाँ पे RKC नवादा सर्च करेंगे और RKC नवादा सर्च करने के बाद आपको ऊपर में यहाँ पे दिखेगा RKC नवादा बिहार। आप इस साइट को ओपन कर लें। ये साइट गूगल के सर्वर पे डाला हुआ है। यहाँ पे आपको दिखता है लॉगिन फॉर लेटेस्ट टेस्ट, एक है रजिस्ट्रेशन फॉर लेटेस्ट टेस्ट। यहाँ एक सॉफ्टवेयर भी रखा हुआ है जहाँ पर कि आप टेस्ट वगैरह को खुद का टेस्ट पैसेज को लगा कर यहाँ पे टेस्ट ले सकते हैं। मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन फॉर लेटेस्ट टेस्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन का पेज खुलेगा जहाँ पे आपका 3 डिटेल्स मांगता है। फुल नेम में आप अपना नाम दे देंगे। उसके बाद ईमेल एड्रेस मांगता है, तो आप अपना एक ईमेल एड्रेस दे दें। फिर पासवर्ड आप जो आपका मेल का पासवर्ड वो नहीं डालें, आपको एक दूसरा डालें जो कि आपको याद रहे। सिक्योरिटी पर्पज से मैं बोल रहा हूँ कि मेल का पासवर्ड यहाँ पे नहीं डालना चाहिए। आप अपना कोई एक पासवर्ड बना लें और टेस्ट के लिए आप उसे जनरली यूज करें। यहाँ पर रजिस्टर पे क्लिक करेंगे, ये आपका रजिस्टर हो जाएगा। रजिस्टर होने के बाद आप अपना सारा डिटेल्स आपका सब मेरे पास आ जाएगा और एक्टिवेशन होते ही आप कोई भी टेस्ट दे सकते हैं। उसके बाद जैसे ही आपका एक्टिव हो जाएगा तो आप यहाँ पे ऑलरेडी हैव एन अकाउंट लॉगिन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे अभी लॉगिन आ जाएगा। हम एक अपना आईडी यहाँ पे बनाया हुआ टेस्ट के लिए, वो मैं डाल के अभी खोल रहा हूँ और आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद अच्छा, ये कभी ये बता रहा है कि मैं कहीं पे भी लॉगिन हूँ, नो प्रॉब्लम। आप एक लॉगिन से एक ही जगह कहीं काम कर सकते हैं। अगर 2 जगह लॉगिन होगा तो आपको पहले जगह से हटना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो टाइपिंग परफॉर्मेंस बनता है वो आपके लॉगिन के आधार पे ही बनता है। अभी इतने सारे लोग यहाँ पे ऑनलाइन है जो टेस्ट दे रहे हैं और मैं आपको अपना दिखाता हूँ कि कैसे टेस्ट देना है। ये टेस्ट का पेज खुल गया है, आप यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ पे आ रहा है ये सेलेक्ट टाइपिंग टेस्ट डेट। यहाँ पे मैंने 2 टेस्ट बना के रखा है जिनका स्पीड बहुत ही कम है। वो आप यहाँ पर एक टेस्ट इम्प्रूवर टेस्ट है और एक है बूस्टर स्पीड। तो टेस्ट इम्प्रूवर जो है आप इस पर क्लिक करके आप इसे दे सकते हैं। ये सेंटेंस मानने से क्या है कि आपका स्पीड कम है, मान लीजिए 35 से कम है, तो आप यहाँ पे प्रैक्टिस करके ये स्पीड को खुद के हिसाब से धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ये इसमें ऑल कैरेक्टर्स यूज्ड है। और इस पैसेज को आपको पर डे अगर स्टार्टिंग में कम स्पीड है तो आप 1 घंटा में 40 मिनट प्रयोग कर सकते हैं। और एक है यहाँ पे और बूस्टर स्पीड टेस्ट। इसमें क्या है कि आपको जो द क्लिक फॉक्स का जो सेंटेंस है इसमें 26 कैरेक्टर आते हैं। यहाँ पर ये दिया हुआ है, आप इसे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसमें क्या है कि लड़के लोग जो मारते हैं ना, तो उन्हें क्या है कि ये याद हो जाता है सेंटेंस, तो फिर क्या उन्हें करने में बहुत दिक्कत होती है। इसलिए मैंने इस पैसेज को यहाँ पे जिगजैग करके लगाया है। इसको आप जब देंगे तो आप ये कर सकते हैं, चेंज कर आप यहाँ पर ये पैसेज मारेंगे तो यहाँ पे आपको टाइप करना शुरू करना है। आप ये पूरा टेस्ट यहाँ पे मारने के बाद मैं गलत करके दिखा रहा हूँ। ये यहाँ पे गलत मैंने कर दिया। और जब आपको पूरा टेस्ट हो जाए ना तो ये 10 मिनट में स्टॉप होगा। मैं अभी इसे स्टॉप करके दिखा रहा हूँ।
तो मैंने जैसे ही आपको ये किया वहाँ पे एक गलती हमारी हुई थी। ये हमारी स्पीड दिखा रहा है 1 ईरर, मैंने ये किया तो वो यहाँ दिखा रहा है आपका कि ग्रॉस 51 है और 1 ईरर रॉन्ग हुआ 48 एंड 94 कैरेक्टर टाइप किया था। अब क्या कि आप ये टेस्ट को यहाँ से आप डेली सेलेक्ट करके देंगे और आप ये कर सकते हैं। मैं यहाँ पे डेली 2 टेस्ट लेता हूँ, एक मॉर्निंग शिफ्ट में, एक इवनिंग शिफ्ट में, जहाँ से आप टेस्ट दे के अपने आप को देख सकते हैं कि क्या परफॉर्मेंस है, ये सभी चीज़।